जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल सुपर 31 में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं दोस्तों एमटीएस नॉन टेक्निकल 2020 वैकेंसी के बारे में। तो दोस्तों मैं आज बता देने वाला हूं दोस्तों कि यहां पे एमटीएस के जो दोस्तों 2020 में दोस्तों यहां पे वैकेंसी उसका निकल कर आया था, उसका पेपर फर्स्ट एग्जाम दोस्तों पहले ही हो चुका है दोस्तों, ठीक है। उसका रिजल्ट भी आ चुका है। लेकिन दोस्तों जिस भाई का पेपर फर्स्ट क्वालिफाई हो चुके हैं दोस्तों, तो यदि आप सेकेंड के लिए आप वेट कर रहे थे तो दोस्तों आपको वेट अब करना नहीं है दोस्तों, क्योंकि वो अभी आ चुका है। तो दोस्तों चलिए दोस्तों मैं आज बात करने वाला हूं दोस्तों कि कब से इसका एग्जाम होने वाला है, यानी टियर सेकेंड, ठीक है दोस्तों। बात समझिए, फर्स्ट तो इसका रिजल्ट हो चुका है, मैं आप 2020 का मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले कि सेकेंड कब होगा दोस्तों उसका एग्ज़ाम और उसका एडमिट कार्ड कब तक आएगा दोस्तों, इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल के साथ पता होने वाला है। तो दोस्तों चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिए, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए दोस्तों, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं दोस्तों एसएससी का ऑफिशियल वेबसाइट पर, ठीक है दोस्तों। मैं आज सारा डिटेल आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। देखिए इस पर सर्च करना है, कोई भी ब्राउज़र ओपन करना है दोस्तों, उस पर लिखना है एसएससी। उसके बाद में दोस्तों आपको कर लेना है सर्च। जैसे ही आप लोग सर्च करते हैं दोस्तों तो आपका उसका ऑफिशियल वेबसाइट देखने को मिल जाता है दोस्तों। आप वीडियो को पूरा वॉच करिएगा दोस्तों, आपको फिर नहीं समझ में आएगा। तो चलिए दोस्तों इस पर आप लोगों को कर लेना है दोस्तों क्लिक, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन पर आपको करना है क्लिक। जैसे ही क्लिक करते हैं तो दोस्तों आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है, जो कि अभी वेट कर रहे हैं दोस्तों। यहाँ पे नेट प्रॉब्लम चल रहा है, ठीक है दोस्तों। तो आपको थोड़ा देर वेट कर लेना है। जैसे ही दोस्तों आप लोग वेट करिएगा तो इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले बात तो करें दोस्तों, देखिए एसएससी का हमको देखना है क्या, सबसे पहले ये हवलदार वाला मत समझिए दोस्तों। ये है दोस्तों हवलदार 2022 में जो वैकेंसी निकल कर आया है, उसके बारे में हम बात नहीं करने वाले हैं, क्योंकि उसका हवलदार वाला दोस्तों अभी इसका फॉर्म भरा रहा है, और जो कि ये दोस्तों 30 तारीख तक इसका लास्ट डेट है। लेकिन ये मैं दोस्तों 2020 वाले को ही बात करने वाला हूँ, ठीक है। ये बात समझिए सबसे पहले। तो यहाँ पे सबसे पहले चलिए दोस्तों इसका हम आपको नीचे की ओर यहाँ पे देखने को मिल जाता है दोस्तों। यहाँ पे सबसे पहले नीचे की ओर दोस्तों ये 21 अप्रैल का दोस्तों ये नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी किया गया था। देखिए इम्पोर्टेंट नोटिस मल्टीटास्किंग नॉन स्टाफ एग्जामिनेशन 2020 के रिगार्डिंग। तो मैं दोस्तों इसी के बारे में बात करने वाला हूँ दोस्तों। आपको जो ऊपर में दिख रहा है दोस्तों, यहाँ पे देखिए यहाँ पे दिख रहा है इम्पोर्टेंट नोटिस है दोस्तों, स्टाफ यानी हवलदार, इसके बारे में हम नहीं बात करने वाले हैं दोस्तों, जो कि है अप्रैल 22 का ही निकला था। मैं बात करने वाला हूं दोस्तों इसके बारे में, ठीक है, 2020 के बारे में। तो चलिए दोस्तों हम इसी के बारे में जानने वाले हैं। तो देखना है कि इसका फर्स्ट तो एग्ज़ाम हो चुका है और उसका रिजल्ट भी आ चुका है, लेकिन दोस्तों सेकेंड कब पेपर उसका होने वाला है वो आज इस वीडियो में पता चलने वाला है। तो सबसे पहले समझिए दोस्तों, यहाँ पर चलिए। तो सबसे पहले आपको जाना है दोस्तों यहाँ पे एडमिट कार्ड सेक्शन पर, ठीक है दोस्तों। कहाँ जाना है, एडमिट कार्ड सेक्शन पर। तो यहाँ पे आप लोगों को करना है क्लिक, क्योंकि हमको देखना है एडमिट कार्ड ना, तो इस पर करना है क्लिक। तो सबसे पहले इस पर यदि आप क्लिक करते हैं तो आपको दोस्तों इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है। सबसे पहले दोस्तों देखिए एडमिट कार्ड अभी आया नहीं है, और इसका सिर्फ दोस्तों अप्लीकेशन स्टेटस आपको चेक होने वाला है दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ पे चलिए चेक कैसे किया जाएगा दोस्तों, मैं आज आपको साथ शेयर करने वाला हूँ। सबसे पहले देखिए ऊपर में दिखा गया ईस्टर्न रीजन का दोस्तों यहाँ पे आ चुका है, समझिए ईस्टर्न रीजन का आ चुका है। और यहाँ पे आपको दिख जाएगा दोस्तों कि कौन कौन से वेस्ट बंगाल कलकत्ता ईसुन है दोस्तों, जो कि यहाँ पे आता है। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पे ईस्टर्न रीजन का चेक कर लेते हैं। ईस्टर्न रीजन पर जैसे ही क्लिक करिएगा तो दोस्तों आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा दोस्तों। वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, लेकिन आप लोग को बहुत ही ध्यान से दोस्तों देखना है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों नोटिस आपको देखने को मिलता है, नोन योर स्टेटस ऑफ मल्टीटास्किंग नॉन टेक्निकल स्टाफ पेपर सेकेंड, ठीक है दोस्तों 2000 एग्जामिनेशन 2020। ये दोस्तों 27 तारीख का दोस्तों ये रिलीज किया गया था, ठीक है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। तो इसका दोस्तों यहाँ पे आप लोग को डालना है दोस्तों रोल नंबर होगा दोस्तों। तो रोल नंबर, क्योंकि पहला वाला तो एग्जाम हो चुका है तो रोल नंबर भी आपके पास होगा, रजिस्ट्रेशन ID भी होगा दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे कैंडिडेट नेम यहाँ पे डाल देना है दोस्तों, ठीक है। कैंडिडेट नेम अपना जो भी है डालिएगा, रजिस्ट्रेशन ही ID डालिएगा, ठीक है दोस्तों, ज़्यादा बेटर रहेगा। और डेट ऑफ बर्थ इसमें दोस्तों आपको मेंशन कर लेना है। और यहाँ पे आप लोगों को दोस्तों यहाँ पे ऐड करके 6 इसमें 8 लिखना है, और उसके बाद नेक्स्ट कर लेना है दोस्तों। आपका एप्लीकेशन एक्सेप्ट किया गया है नहीं किया गया है दोस्तों, आपको यहाँ पे पता चलने वाला है दोस्तों, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों।
तो चलिए दोस्तों, चलिए यहाँ पे आपको समझ में आ गया कि दोस्तों ये चेक हो रहा है। लेकिन दोस्तों चलिए हम अभी आपको आपने बताया दोस्तों यहाँ पे कि यहाँ पे ईस्टर्न रीजन का भी हम बताएं चेक करके, लेकिन यह कर्नाटका के आर रीजन का अभी नहीं आया है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे हम चलिए साउथर्न रीजन का देख लेते हैं दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। तो इस पर यदि आप क्लिक करिएगा दोस्तों तो आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है। और ऊपर में ही दोस्तों आपको देखिए दोस्तों यहाँ पे देखने को मिल जाएगा दोस्तों पेपर सेकेंड, यहाँ पे लिखने को मिल रहा है दोस्तों पेपर सेकेंड यहाँ पे ऑफ मल्टीटास्किंग नॉन टेक्निकल स्टाफ एग्जामिनेशन। यहाँ पे यदि आप इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों तो आपका स्टेटस यहाँ से भी चेक होगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ से हम कर लेते हैं। यहाँ पे आपको करना है टिक दोस्तों, देखिए इस पर करना है क्लिक। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। जैसे ही क्लिक करिएगा दोस्तों आपको यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर इसमें डालना है, डेट ऑफ बर्थ आपको मेंशन यहाँ पे करना है दोस्तों। उसके बाद में दोस्तों इस पर करना है टिक, ठीक है दोस्तों, जो यहाँ से आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा। आप दोस्तों देखते हैं कि इसका एग्ज़ाम कब से कब शुरू होने वाला है। तो दोस्तों चलिए एक और रीजन का आया है दोस्तों, यहाँ पे सेंट्रल रीजन का दोस्तों आपको आ चुका है। तो चलिए दोस्तों हम इस पर जल्दी जिससे हैं कर लेते हैं क्लिक। तो इस पर जैसे ही क्लिक करिएगा दोस्तों तो इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आप लोगों को ऊपर में ही आपको देखने को मिलेगा दोस्तों स्टेटस डाउनलोड, ठीक है दोस्तों। ये हवलदार वाला मत समझिएगा, ठीक है दोस्तों, ये 2020 का ही है, सेकेंड पेपर के लिए है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे चलिए इस पर हम करते हैं क्लिक। और यहाँ पे आप लोगों को जैसे ही यहाँ पे क्लिक करिएगा दोस्तों, ये दोस्तों देखिए यहाँ पे ये पोस्टेड किया गया था 29 अप्रैल का दोस्तों यहाँ पे किया गया है, लेकिन आज ही ये किया गया है सेंट्रल रीजन के लिए, ठीक है। तो ये आज ही यहाँ पे आया है, सब रीजन का अलग अलग डेट में आ सकता है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। इस पर जैसे ही आप लोग क्लिक करिएगा दोस्तों तो यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। और आपको दोस्तों सबसे पहले कि यहाँ पे नीचे क्यों लिख रहा प्रोसीड नाउ, तो चलिए दोस्तों यहाँ पे यूपी बिहार के लिए है दोस्तों। तो इस पर जैसे ही आप लोग क्लिक करिएगा तो आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों यूपी बिहार के लिए यहाँ पे बात करें तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलता है स्टेटस डाउनलोड एडमिट कार्ड, ठीक है दोस्तों। मल्टीटास्किंग नॉन टेक्निकल स्टाफ एग्जामिनेशन 2020 यानी पेपर सेकंड के लिए है दोस्तों। अब बात करें इसका एग्ज़ाम कब से कब शुरू होगा और एडमिट कार्ड फाइनली कब तक आएगा। तो देखिए दोस्तों सभी रीजन का मैं बता दूं, ये 8/5/2022 से इसका दोस्तों एग्ज़ाम शुरू हो चुकेगा, ठीक है दोस्तों। सबका अलग अलग डेट हो सकता है, ये बता सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे लिखा गया है दोस्तों बिहार यूपी वाले को कि यहाँ 8/5/2022 से दोस्तों ये स्टार्ट हो चुकेगा, सब जगह हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों देखिए यहाँ तो पता चलेगा दोस्तों कि एग्ज़ाम कब से शुरू होगा दोस्तों। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कि एग्ज़ाम 8 तारीख से शुरू होने वाला है, 5वां महीना यानी मई में, ठीक है। लेकिन एडमिट कार्ड फाइनली आएगा दोस्तों, यहाँ पे आ जाएगा 3 या 4 दिन पहले आपको आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। 4-5 दिन पहले इसका एडमिट कार्ड आपको आना शुरू हो जाएगा, क्योंकि अभी स्टेटस ही चेक हो रहा है, ठीक है, एक्सेप्ट हुआ है या फेल किया गया है दोस्तों, ठीक है। तो यह दोस्तों आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा दोस्तों। देखिए दोस्तों यहाँ पे हम पूरा डिटेल के साथ आपको हम बताने का कोशिश किए हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, ठीक है। क्योंकि चैनल पर नए हैं अभी तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिए दोस्तों। और इसी तरह के वीडियो पाने के लिए नोटिफिकेशन घंटी को जरूर ऑन करिए दोस्तों, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।